হরে কৃষ্ণ ওম অজ্ঞানতিমিরামদস্য জ্ঞানাঞ্জনশলাকয়া চক্ষুরুন্মীলিতম যেন তস্মৈ শ্রীগুরবে নমঃ গুরবে গৌরচন্দ্রায় রাধিকায়ায় সদালয়ে কৃষ্ণায় কৃষ্ণভক্তায় তদ্ভক্তায় নমো নমঃ রাধা করাবজিত বল্লব বল্লরীকে রাধা পদাঙ্ক বিলস মধুরস্থলীকে রাধাঙ্গ যত মুখম খঙ্গাঙ্গ বলিকে রাধা বিহার বিপিনে রমতাঙ্গ মনোমে শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রীয়াদ্বৈত গদাধর শ্রীবাসাদি গৌরভক্তবৃন্দ সবার হাত ঠাকুর বল হরি কৃষ্ণ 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 হরি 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 রাম আরেকবার জোর করে বল হরে কৃষ্ণ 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 হরি হরি হরে রাম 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 হরি হরি হামলোক গুরু বৈষ্ণব কে অনুগত্য মে শ্রীধাম ব্রজমন্ডল পরিক্রমা করতে করতে অভি যাহা পর উপস্থিত হুয়ে হ্যাঁ ইয়ে স্থান কা নাম হ্যায় মান সরোবর অভি অভি আপ লোক তীর্থ মহারাজ সে বড়া সুন্দর সুন্দর কি কথা শ্রবণ কর রহে থে কি জো মান সরোবর হ্যায় ইয়ে এক অপ্রাকৃত দিব্য লীলা হ্যায় ইসলিয়ে শ্রী রূপ গোস্বামী উজ্জ্বল নির্মণি গ্রন্থ মে ইয়ে মান কা প্রকরণ কো উন্হোনে দিয়া হ্যায় সংসার মে আপ লোক জো শাদি শুদা কিয়ে হোঙ্গে আপকো পতা হোগা মান কিয়া হোতা হ্যায় কে ইয়ে অপ্রাকৃত বস্তু হ্যায় লেকিন গোলোক বৃন্দাবন কা জো ছায়া হ্যায় কদি ইয়াহা পর হ্যায় কিয়োঁকি আগর ইয়াহা পর নাই হোগা না আগর ওয়াহা পর নাই হোগা তো ইয়াহা নাই হো সকতা হ্যায় আগর ওয়াহা পর হো তো ফির হাম থোড়ি বহুত সমঝ সকতে হ্যায় মান কিয়া চিজ হোতা হ্যায় শ্রী রূপ গোস্বামী কহতে হ্যায় ইয়ে মান কব হোতা হ্যায় জব পত্নী কো ইয়ে পতা চলতা হ্যায় আগর মে মান করুঁগি পতি মেরে কো জরুর মনায়েঙ্গে ইনকো মনায়ে বগর ইনকি কাম নাই চলেগা দেখনা তবি কহি পত্নী ইয়ে মান করতি উসকো পহলে মান নাই করতি হ্যায় আর ইয়ে জো মান হোতি হ্যায় লেকিন অন্দর মে তো ইচ্ছা রহতা হ্যায় হাম দোনো মিলেঙ্গে লেকিন বাহার মে এইসে এক স্থিতি আকর কো উপস্থিত হোতা হ্যায় কিসি কারণ সে কত জো কি ইয়ে মান কা কারণ হো গিয়া লেকিন অন্দর মে ভাবনা কিয়া হাম কব মিলেঙ্গে ইসলিয়ে শ্রী রূপ গোস্বামী কহতে হ্যায় কি জো মান হ্যায় এক দিব্য লীলা হ্যায় আপ লোগ শ্রবণ কর রহে থে কিসি জগত মে জো মান হ্যায় জেসে কোই পত্নী নে মান কি আগর পতি আগর উসকো সহী সহী সময় পর নাই মানায় না আপ দেখনা কিয়া হোগা ও ধীরে ধীরে ইয়ে মান ক্রোধ মে পরিণত হো জায়েগা আগর পতি একদম নাই মানায়েগা না ফির তো কোর্ট কচেরি ফির মামলা মকদমা হো জায়েগি ফির জা করকে আর এক দিন জা করকে এক ব্যক্তি কা ফির ও জা কর মৃত্যু কা কারণ বন জাতি ইয়ে মান আপনা কি হোজি আপনে বসন্ত চুপ যা হরে কৃষ্ণ ইসলিয়ে ও জা করকে ও মৃত্যু কা কারণ জা কর বন জাতি হ্যায় লেকিন ও জগত কা মান এইসে নাহি অভি তীর্থ মহারাজ জো বতা রহে থে মান কব হোতা হ্যায় পহলে শ্রদ্ধা সাধু সঙ্গ ভজন ক্রিয়া অনর্থ নিবৃত্তি রুচি নিষ্ঠা আসক্তি ভাব আর প্রেম ইয়ে প্রেমাবস্থা কো বাদ মে জেসে দুধ কো গরম করতে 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 ইয়ে রাবড়ি বন জাতি হ্যায় উসি তরহ ই জো জো মান হ্যায় রাধা রানী কি ইয়ে এক অপ্রাকৃত দিব্য বস্তু হ্যায় হ্যাঁ ওয়াহা পর কবি ইয়ে মান ক্রোধ মে পরিণত নাই হোগা ওয়াহা পর মান ইসলিয়ে শ্রী রূপ গোস্বামী কহতে হ্যায় ইয়ে জো মান ইয়ে ক্যা চিজ ইসলিয়ে রাধা রানী মান করতি হ্যায় কদ নতথা বিপ্রলম্বে না সম্ভোগো পুষ্ণি মশ্নুতি মতলব হ্যায় জব তক ইয়ে বিরহ নাই হোগা না তব তক মিলনে মে আনন্দ নাই হোগা আপ দেখনা সংসার মে জেসে মান কিয়া আপ জরা দো তিন দিন বাত নাই করতে হ্যায় লেকিন উসকো বাদ মে জো ফির বাত করতে হ্যায় না ফির এক অলগ রস আতা হ্যায় এক অলগ আনন্দ আতা হ্যায় উসি তরহ ওয়াহা পর ভি ইয়ে জো মান হ্যায় কদ ইয়ে প্রেম কো বড়ানে ওয়ালে ইয়ে মান হ্যায় অভি প্রশ্ন হ্যায়
अरे ये राधा रानी के एक कारण हो गया था मान, दूसरा कारण यहाँ बताते मान क्यों, कारण क्या मान क्यों होता है, कारण क्या, ये मान का कारण क्या। कहते अभी प्रश्न होता है जब हम सुनते हैं राधा रानी मान की, ये सखी मान की, हमको लगता है हम जिस संसार में मान करते हैं ना, ये राधा रानी भी ऐसे मान कर रही है। मान कब होता है, ईर्ष्या करके मान होता है। अरे राधा रानी कब मान करती है, जब चंद्रावली को साथ में कृष्ण को मिलते हुए देखे तभी राधा रानी मान कर लेती हैं। अभी ये चीज को देख करके हमें क्या लगेगा, अरे हम भी जैसे किसी प्रेमी को प्रेम करते हैं, अगर वो प्रेमी का अगर किसी और किसी लड़की को प्यार करने लग जाए ना, फिर क्या होगा, फिर इनके अंदर में जलस भावना आ जाती है, फिर इनके अंदर में मान आ जाती है। हमको लगता है ऐसे ही राधा रानी मान कर रही, पर नहीं, ये इनका नाम ही राधा है। राधा मतलब क्या, जो विशेष पूर्वक कृष्ण को ये आराधना करने वाली, कृष्ण को जो संपूर्ण अगर कोई सुख दे सकती है, कदि ये श्रीमती राधा रानी है। इसलिए जब राधा रानी को पता है केवल कृष्ण को पूर्ण रूप में अगर कोई आनंद दे सकती है केवल मैं हूँ और कोई नहीं, इसलिए कृष्ण जब किसी दूसरे सखी से मिलती है राधा रानी क्यों मान करती है, बल आज मैंने गोविंद को संपूर्ण रूप में आनंद मैं दे सकती हूँ, आज गोविंद को इतना आनंद नहीं मिला मैं जितने आनंद गोविंद को दे सकती हूँ, इसलिए राधा रानी जाकर कहीं मान करती है। इसलिए गुरुदेव यहाँ पर कहते थे, अभी श्रवण कर रहे थे वृंदावन में, जब कृष्ण रास कर रहे थे, रास करते करते इतने में श्री राधा रानी ने देखा, उन्होंने चंद्रावली को गले पे उन्होंने हाथ लग दिए, ये चीज को देखकर राधा रानी को मान कर दिया। कल जैसे श्रवण कर रहे थे, उन्होंने राधा रानी कहीं बिना धागा के एक माला बनाए, श्याम सुंदर को पहनाए, श्याम सुंदर किसी वृक्ष को पर लटका दिया, इतने में उसको सुख पक्षी ने जब लेकर के जा रहा था, चंद्रावली ने देख करके उसको आना रे की लोग उसे बुलाए, और बुला करके उन्होंने माला को लेकर के अपना चोटी में लगा दिया। जब ये चीज को ललिता देख कर राधा रानी को बोला, देखो श्याम सुंदर को तो प्रेम करना आता ही नहीं, देखो तुम कितने प्रेम से कितने सुंदर माला बनाए, लेकिन दिया गोविंद को, लेकिन माला कहाँ गई, चंद्रावली का केस में। तब राधा रानी मान करती है। जब राधा रानी मान करती है, मान करने पर राधा रानी, हम जहां पर हमारा मंदिर है, दान गली, मान गली, कुंज गली और जमुना गली, कहते वहां से श्रीमती राधा रानी मान करके यहीं पर आ जाती हैं। आ करके यहाँ पर इतने उन्होंने क्रंदन किए, ये जो सरोवर देख रहे हैं, ये सरोवर पूरा राधा रानी के आंसुओं से ये सरोवर बना है। अभी प्रश्न है कि आंखों से इतना आंसू बह गया जो सरोवर बन गया। आप लोग महाप्रभु का लीला में देखे होंगे, महाप्रभु जब कीर्तन करते थे आंखों से ऐसे पानी निकलता था, जैसे पिचकारी जैसे पानी, आस पास तो लोग भीग जाते थे, वहां पर किचड़ किचड़ हो जाता था, और राधा रानी तो प्रेम के समुद्र है, ये कोई असंभव नहीं उनकी आंखों का आंसू से ये प्राणी बन जाए। इसलिए गुरुदेव यहाँ कहते थे, अभी जो जंगल में उस इस तरफ में भी जंगल है, पहले जो थोड़ी बहुत लोग आते थे हम वहीं पर बैठते थे, अब वो वृक्षों को देखना उस जितने वृक्ष है ना, जैसे राधा रानी मान की है, यहाँ का जितने वृक्ष लता बताए वो भी राधा रानी के भाव से ये संपूर्ण विभाजित ये सारे वृक्ष है। इसलिए देखना वो सारे जो वृक्ष है सब वृक्ष ऊपर रहता है, लेकिन वो वृक्षों को देखना सब कुछ लेट हुए और राधा रानी जैसे मान करके टेढ़ी हो जाती हैं। आप देखना गुरुदेव कहते देखो ये वृक्ष भी राधा रानी के भाव से विभावित होकर वहां भी सारे वृक्ष लोग सब टेढ़े बन गए यहाँ पर। इसलिए श्री रूप गोस्वामी कहते जो मान है तो तीन तरह का है, कहते एक देख करके, एक सुन करके और एक अनुमान करके। कहते ये तीन कारण से ये मान होता है। हम केवल एक मान श्रवण करेंगे, बल एक समय श्याम सुंदर जब गोचारण करते करते कुसुम सरोवर पर आए, अभी राधा रानी को कृष्ण कृष्ण राधा रानी को खबर भेजे तोता के द्वारा, हम यहीं पर आज मिलेंगे। राधा रानी यहीं पर आकर के सुंदर निकुंज बना करके, राधा रानी सुंदर श्रृंगार करके यहाँ पर राधा रानी बैठी हुई, श्याम सुंदर आए कहाँ पर, कुसुम सरोवर में आए, और वहीं पर इतने में कृष्ण ने बहाना बनाया, आज पे मेरे निमंत्रण है, इतने में बहाना बनाकर जब आ रहे थे, चंद्रावली भी कुंज बनाकर बैठी हुई, वो भी इंतजार कर रहे हैं कब श्याम सुंदर आएंगे। इतने में चंद्रावली का जो सखी पद्मा थी, उसने वो भी ढूंढ रहे हैं श्याम सुंदर का, हटात श्याम सुंदर को देखे तो बोले हमारी जो सखी आपके लिए कुंज बना करके बैठी वहां पर चलो। कृष्ण बहाना बना रहे थे, आज तो हमें कहीं जगह पर हमें निमंत्रण है, कहीं जाना हमें। इतने में स्वयं चंद्रावली आ जाती है, कहते हमें पता है आपको कहाँ पर निमंत्रण, आपको पता है। इसलिए उन्होंने कृष्ण को जोर जबरदस्त ले गए। इधर किया हुआ एक तोता, राधा रानी के तीन तोता हैं,
एक मंजूवासी, एक बिचकना और एक तोता है। वो तोता ने देख लिया, वो सारी खबर लेने वाले उन्होंने देख लिया कृष्ण तो बीच से वो अपहरण हो गए कृष्ण। ये चीज को देख करके तोता था आकर के राधा जी को बोले, राधे तुम्हारी सिंगार तुम्हारी निकुंज बनाना आज सब बेकार है। बोले क्यों? बोले ये आज तक कृष्ण बीच से ये अपन किडनैप हो गए। इतने में राधा रानी यहाँ दुर्जय मान करती है, आज इतने सुंदर श्रृंगार की श्याम सुंदर नहीं आए। जब श्याम सुंदर लेट में आते हैं, इतने में राधा रानी ने बोले, इतना लेट क्यों किए हो आप, इतने लेट क्यों किए? बोले राधे मैं तो आ रहा था लेकिन देखा एक तमाल वृक्ष के ऊपर में एक माधवी लता उसके ऊपर गया, माधवी लता तुमको स्मरण करके और तमाल वृक्ष मेरा स्वरूप अभी तेरे मेरे मिलन को देख करके ना मैं बेहस हो गया। राधा रानी की तो और ज्यादा क्रोध आ गया क्योंकि उन्हें पता ना कहाँ गए थे, और ज्यादा क्रोध आ गया। बोले ये बता तुम्हारे प्यार में ये खून कहाँ से, ये सिंदूर कहाँ से आ गए? बोले मैं जल्दी जल्दी आ रहा था ना, पैर में कांटा चुभ गई, चुभ गई तो वहां खून निकल गया। राधा रानी को इतने जोर से मान हुआ, गुरुदेव कहते थे यहाँ पर ये स्थान का नाम है राधा रानी है। गुरुदेव कहते थे वृंदावन में दो जो स्थान है, कभी ये वृंदावन के हृदय है, कभी ये एक है और हमारे जो सेवा गुंज है, कभी जो दो चीज जहाँ पर राधा रानी की सर्वश्रेष्ठत्व जहाँ पर स्थापन हुई, इसलिए गुरुदेव कहते थे ये स्थान ऐसे स्थान है जिसको प्रबोधानंद सरस्वती कहते हैं, जत किं करिषु बहु स खलु काक वाणी नित्यं परस पुरुषस्य शिखण्ड मौले जस्या कदा रसनिधि वृषभान जाया तत केल कुंज भवनांग निमार्जनिस्या। गुरुदेव कहा करते यही वो स्थान है जहाँ पर श्री राधा रानी मानिनी होकर के बैठे हुए श्याम सुंदर प्रवेश करना चाहते हैं। इतने में जहाँ उनको प्रवेश करने राधा रानी की बात छोड़, जहाँ पर सखियां भी उनकी मंजरिया भी जहाँ पर कृष्ण को अंदर में आने नहीं दे रहे हैं, इतने में तो कृष्ण को निकाल दिए। कृष्ण दुखी हो गए, ललिता को पास में गए, बोले ललिता अभी क्या करो, सखियों का काम दोनों को मिलन करना, बोले एक काम करो अब गंधर्विणी रूप धारण करो और यहाँ पर संगीत को गाओ। कृष्ण ऐसे राग को गाए जहाँ पत्थर भी द्रवीभूत होने लग गया, वृक्ष से मधु झरने लग गया, राधा रानी का हृदय तो द्रवीभूत हो गया ये राग को सुन करके। बोले ललिता ये इतने सुंदर राग कौन गा रहे? बोले कोई एक गंधर्विणी आई है यहाँ पर, बोले उनको बुला करके यहाँ पर ले आओ। जब अंदर में कृष्ण प्रवेश करते ही बोले तो बड़े सुंदर भजन गा रहे हो, बोले तुम्हारे अंदर में कला क्या? बोले मेरे अंदर में दो कला है, एक तो जिसके चरण को सेवा करता हूँ इसके हृदय की व्यथा दूर हो जाता है और बड़ा सुंदर में श्रृंगार करना जानती हूँ। बोले मेरे मन में भी बड़ा व्यथा है। इतने में श्याम सुंदर स्वयं अपने हाथों से राधा रानी का श्रृंगार करती हैं, उनकी चरण की सेवा करती हैं। यहाँ पर अभी राधा रानी का सारे मान दूर हो गया, क्यों? मान तो कृष्ण के लिए, तो कृष्ण स्वयं वो समझ गए ये तो दाल में कुछ काला है, ये तो और कोई, उन्होंने इशारा किया ये कौन है? ललिता बोले सखी ये और कोई नहीं, श्याम सुंदर तुम्हें मनाने के लिए ये गंधर्विणी रूप धारण किया है। इतने में राधा रानी बोले देखो उनका रहस्य को उद्घाटन करने के लिए, बोले तुम लोग हमारी सखी देखो हम सब राजकुमारी कैसे कैसे साड़ी पहने हुए, तुम ये गंधा साड़ी कैसे पहनी इसको बदला दो। बोले नहीं नहीं मैं नहीं बदलाती हूँ, क्यों करूँ अभी तो पता चल जाएगा जो उनका सारे रहस्य। बोले मैं नहीं बदलाती हूँ। बोले क्यों? लड़की को अंदर वो लड़की थोड़ी कोई शर्म करते है या थोड़ी कोई पुरुष है, जो जबरदस्त जब कपड़ा खोला ना बाहर से आम सुंदर वहां पर प्रकट हो गई। इसलिए यहीं पर श्री कविदेव जो जयदेव का जो पद्य है, तुम्हारा गरल खंडनम मम शिरसि मंडनम दही पद पल्लव मुदारम, यहीं पर श्री श्याम सुंदर राधा जी के चरण में मयूर मुकुट रख देते। बोले क्यों? कहते हे राधे इसलिए मैं मयूर मुकुट धारण किया हूँ क्यों, मयूर का नृत्य बहुत सुंदर नृत्य है। इसलिए कृष्ण कौन है? कभी ये नट वर है, कृष्ण नट में सर्वश्रेष्ठ ये कृष्ण है, इसलिए सारे नृत्य विद्या तेरे चरण में मानती नहीं, अपना बंसुरी भी रख देती है। बोले क्यों? बोले बंसी को द्वारा ही ये विश्व ब्रह्मांड को जो मुग्ध करता हूँ, केवल ये बंसी को द्वारा ही मुग्ध करता हूँ हे राधे, ये बंसी की विद्या भी तेरे चरण में। लेकिन तब भी राधा रानी नहीं मानती है। फिर कृष्ण स्वयं अपना नाम को श्री राधा जी के चरण में लिख देते हैं, मेरे नाम भी धन्य हो जाए है। इसलिए ये जो स्थान है ये मान सरोवर है, हम यहाँ पर आए हैं इसलिए राधा रानी से प्रार्थना करेंगे, गुरु वैष्णव से प्रार्थना करेंगे, वो जो दिव्य मान है कभी हमारा हृदय में भी थोड़ा स्फूर्ति हो, जिस दिव्य चीज को हम समझ सके और उनकी लीला में हम प्रवेश कर सके। वंचा कल्प दुर्भेष्ट कृपा सिंधु भैवच पतितानां पावनेभ्यो
वैष्णव को नमो नमः।